हाय फ्रेंड्स, माय किचन फूड में आप सबका स्वागत है। अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और आने वाले नए नए रेसिपीज सबसे पहले देखने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें। आज हम कैमती करने वाले हैं। कैमती एक ईस्ट अफ्रीका और केनिया की फेमस डिश है। कैमती स्वाहिली में मोस्ट पॉपुलर है। कैमती क्रंची और फ्लफी फ्राइड डोनट जैसे होते हैं। डो बनाकर फिर फ्राइड करके शुगर सिरप में टॉस किया जाता है, इसलिए वो स्वीट और यमी होते हैं। तो चलो आज हम कैमती बनाते हैं। कैमती के इंग्रेडिएंट्स देखते हैं। 1 कप प्लेन फ्लोर, 2 टेबलस्पून कॉर्नफ्लोर, 1 टीस्पून ईस्ट, 2 टीस्पून दही, पानी, 2 टीस्पून ऑयल, 2 टीस्पून मिल्क पाउडर। हम पहले बैटर बनाएंगे। बाउल में हम प्लेन फ्लावर लेंगे, उसमें ईस्ट ऐड करेंगे, मिल्क पाउडर, कॉर्नफ्लावर, ऑयल, दही डालकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे और थोड़ा थोड़ा पानी डालकर अच्छे से उसका हमें बैटर बनाना है। उसकी सारी गुठलियाँ निकलनी चाहिए, इसलिए हम हाथ से उसको मिक्स करेंगे। अच्छे से हमें ये प्लेन बैटर बनाना है। इस तरह से हमने बना लिया। उसमें हम स्वाद के लिए थोड़ा सा नमक ऐड करेंगे और अच्छे से थोड़ा सा पानी डालकर उसको मिक्स कर लेंगे। इस तरह से हमने बहुत पतला भी नहीं और बहुत गाढ़ा भी नहीं, इस तरह का बैटर बना लिया। अब हम इसको ढक के 1 घंटे के लिए साइड में रखेंगे कि वो अच्छे से फर्मेंट हो जाए। बैटर हमारा फर्मेंट हो रहा है, तब तक हम चाशनी बनाएंगे। इसके लिए हमने 1 कप शक्कर, पानी, केसर, नींबू का रस और इलायची पाउडर। हम पैन में शक्कर लेंगे और उसमें आधा कप पानी ऐड करेंगे और अच्छे से उसको मिक्स करना है। नीचे से हमारी शक्कर जले नहीं, इसलिए हम उसको इस तरह से हिलाते रहेंगे और हम चेक करेंगे। हमें एक तार की चाशनी बनानी है। अब हमारी थोड़ी सी चाशनी गाढ़ी हो रही है, तो इसमें अब हम इलायची का पाउडर है वो ऐड करेंगे और थोड़ा सा केसर ऐड करेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अभी अच्छे से मिक्स हो गया है, तो इसमें अब हम नींबू का रस ऐड करेंगे। नींबू का रस ऐड करने से चाशनी में शक्कर नहीं बनेगी, इसलिए नींबू का रस ऐड करना है। इस तरह से अब हमारी चाशनी रेडी है। अब हम गैस का फ्लेम बंद करेंगे और उसको साइड में रखेंगे। 1 घंटा हुआ है। अभी हमारा बैटर अच्छे से फर्मेंट हुआ है, आप देख सकते हैं। अच्छे से उसको बबल आए हैं, अच्छे से फर्मेंट हुआ है। इस तरह से हम बैटर को थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे। हमने तेल गरम करने रखा है। हम हाथ को पानी लगाएंगे और इस तरह से बैटर का छोटा सा पीस लेकर
इस तरह से ऑयल में डालेंगे। हर बार पानी लगाकर बैटर को डालना है, नहीं तो वो हाथ में चिपक जाएगा। इस तरह से हम बना लेंगे। ये ऑयल में जाने के बाद फूलते हैं, इसलिए हम थोड़ा थोड़ा ही बैटर डाल रहे हैं। इस तरह से अच्छे से फूल गए हैं, तो इनको पलट के अच्छे से गोल्डन कलर आने तक हमें फ्राई करना है। अब इनको अच्छे से गोल्डन कलर आया है, तो इनको अब हम टॉवल पेपर पर निकालेंगे। और बाकी सारे बैटर के हम इस तरह से ही बना लेंगे। हमने सारे कैमाती फ्राई कर लिए हैं। अब हम इनको शुगर सिरप में कोट कर लेंगे। हम एक एक करके शुगर सिरप में डालेंगे और उनको देर तक छोड़ना नहीं है, सिर्फ डाल के ऊपर से कोट कर लेंगे और बाहर निकालेंगे। इस तरह से हम सारे कैमाती को शुगर सिरप में कोट कर लेंगे और साइड में रखेंगे। हमारे कैमाती बहुत ही क्रंची और फ्लफी बने हैं। आप देख सकते हैं अंदर से वो कितने सॉफ्ट और क्रंची हैं। आप भी इनको घर पर बनाइए और अपने अनुभव मुझे शेयर करें। स्वीट और क्रंची कैमाती रेडी है।